हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका चैनल द वे ऑफ सक्सेस में। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी लूज़ चेन को कैसे टाइट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कि आप इस साइकिल की चेन जो कि है बहुत लूज़, तो हम इसे करेंगे टाइट। तो इसके लिए हम इसके दोनों तरफ के बोल्ट्स को जो है लूज़ कर देंगे। तो मैं इस बोल्ट को लूज़ करने जा रहा हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा एक तरफ का बोल्ट जो है वो लूज़ हो चुका है। अब मैं दूसरी तरफ का बोल्ट लूज़ कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, हमारे दोनों तरफ के बोल्ट्स जो है वो लूज़ हो चुके हैं। तो अब हम जो है अपनी हैमर की मदद से इस व्हील को पीछे सरकाने की कोशिश करेंगे। इसे ऐसे पीछे की तरफ पीटेंगे ताकि ये पीछे सरक जाए और हमारी चेन जो है वो टाइट हो जाए। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, पहले से ये चेन काफ़ी टाइट हो चुकी है और बिल्कुल एकदम टाइट। अब ये चैन जो है लूज़ नहीं है और जब ये साइकिल स्पीड पकड़ेगी तो ये चैन नहीं उतरेगी। अब हम इन बोल्ट्स को वापस टाइट कर लेंगे फ्रेंड्स। तो हम इन दोनों बोल्ट्स को फिर से टाइट कर लेंगे और जब इन्हें हम वापस टाइट करेंगे तो हमें ये देखना होगा कि दोनों का बैलेंस बिल्कुल सही हो, जैसा कि पहले था। तो फ्रेंड्स, हमारी चैन जो है वो टाइट हो चुकी है और हम अपने टायर को घुमा के देखेंगे कि चैन बिल्कुल टाइट हो गई है या नहीं। तो हम इसे चेक करने के लिए तेज़ी से घुमाएंगे। तो फ्रेंड्स, जो चैन है बिल्कुल टाइट हो चुकी है। बिल्कुल भी चैन जो उतरने की संभावना नहीं है और बिल्कुल जो है अच्छी तरह से स्मूथली घूम रही है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो और इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।